हेलो दोस्तों, आप सभी को योग दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। उम्मीद करती हूँ आपका आज का दिन सबसे सुंदर गया हो। आज हम नाश्ते में बनाते हैं अरबी की सब्जी। जीरा, सरसों, अजवाइन का फ़ोरन दें और अरबी को अच्छे से फ्राई होने दें। अदरक, प्याज, लहसुन और कड़ी पत्ता को अच्छे से फ्राई होने दें। उसके बाद इसमें टमाटर डालें और नमक डालें स्वाद अनुसार। 1 कटोरी दही में हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को मिक्स करें, फिर पेस्ट में डालें। अरबी को बॉईल होने तक पकाएं। गरम गरम रोटी के साथ इसे सर्व करें। धन्यवाद दोस्तों।